Good morning to all of you. Myself Vijay. Welcome you all once again in the Biology at Fingertips with Vijay. My dear friends, आज एक गाना गाने की इच्छा हो रही है. गाना है, आपने सुना होगा कि दिल धक धक करने लगा. सुना है ना सभी ने? क्या दिल भी धक धक करता है? क्या दिल, क्या हृदय, so called heart, produce any kind of sounds? क्या इस गाने में थोड़ी बहुत सत्यता है? तो लेट्स सी, हैव एन डिस्कशन अबाउट द हार्ट साउंड्स. आज का जो हमारा डिस्कशन रहेगा दैट इज अबाउट द हार्ट साउंड्स. वी हैव डिस्कस्ड अबाउट कार्डियक साइकिल. हमने कार्डियक साइकिल के बारे में देखा. We have discussed that there are the three steps. One is the atrial or auricular systole, one is the ventricular systole, another one is the joint diastole. Auricular systole के दौरान जो ऑरिकल्स हैं वे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं. वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और जॉइंट डायस्टोल के दौरान ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स दोनों रिलैक्स करते हैं, रिलैक्सेशन फेज में होते हैं, डायस्टोलिक फेज में होते हैं. ओके जबकि ऑरिकुलर और वेंट्रिकुलर सिस्टोल दोनों अलग अलग हो रहे हैं. इस बात को भी आप नोट करें. ऐसा क्या होता है जब कॉन्ट्रैक्शन होती है, जब सिस्टोल होता है या कॉन्ट्रैक्शन होता है? जब ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, वी नो, वी हैव स्टडीड. आप उस वीडियो को भी देखें. हमने देखा है कि लंग से लेफ्ट ऑरिकल में, लंग से पल्मोनरी वेन्स के द्वारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो लेफ्ट ऑरिकल में आ जाता है और इंफीरियर वीना कावा, सुपीरियर वीना कावा और कोरोनरी साइनस के थ्रू जो डिऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो टिश्यू से, सेल से, बॉडी सेल से डिऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां जाता है? राइट ऑरिकल में आ जाता है. अब बेटा ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ऑरिकुलर सिस्टोल में ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और उनकी कॉन्ट्रैक्शन से क्या होगा? राइट ऑरिकल और लेफ्ट ऑरिकल दोनों में प्रेशर बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा और ब्लड विल एक्सर्ट एंड प्रेशर ओवर these walls. This is the tricuspid wall between the right auricle and the left auricle, and this is the bicuspid wall between the left auricle and the left ventricle. इनके ऊपर प्रेशर एक्सर्ट होगा जिसके कारण क्या होगा बेटा? देखें आप, ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन से इनकी जो पोजीशन है वो चेंज हो जाएगी. अगर पहले देख रहे हैं तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं बिल्कुल वे, अब उनकी पोजीशन दूर दूर हो जाएगी और जो वॉल्व्स हैं ये दूर हो जाएंगे, फ्लैप्स, वॉल्व की फ्लैप्स दूर हो जाएंगे और वॉल्व जो है वो ओपन हो जाएंगे. जब ये ओपन हो जाएंगे तो राइट ऑरिकल से जो डिऑक्सीनेटेड ब्लड है वो कहां जाएगा? राइट वेंट्रिकल में आ जाएगा. अब यहां जो ऑक्सीनेटेड ब्लड है बेटा वो कहां? लेफ्ट ऑरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा बेटा. आ गया ना? यहां पे क्लियर है? ये हुआ ऑरिकुलर सिस्टोल के बाद. जब ऑरिकुलर सिस्टोल पूरा हो जाएगा उसके बाद मैंने कहा था एट्रियल सिस्टोल के बाद वेंट्रिकुलर सिस्टोल चलेगा, क्योंकि हमने देखा था ऑरिकुलर सिस्टोल क्यों हुआ था. The cardiac impulse generated from the SA node, it spread cardiac impulse to the both of the auricles and the auricle will get contract. Cardiac impulse के रिस्पॉन्स में ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और ब्लड जो रिस्पेक्टिव वेंट्रिकल में चला जाता है.
जब एट्रियल सिस्टोल पूरा हो बैठता है उसके बाद वेंट्रिकुलर सिस्टोल चलता है। जैसे सुने ध्यान से, जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होगा इट मीन प्रेशर यहां पे वेंट्रिकल्स में इंक्रीज हो जाएगा, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, वेंट्रिकल्स में, हार्ट के वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा। और उसके कारण क्या होगा, वो प्रेशर कहां कहां पड़ेगा, वॉल ऑफ वेंट्रिकल्स पे और ऑन द फ्लैप्स ऑफ व्हाट, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल पे प्रेशर लगेगा बेटा और वे अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे रिवर्ट हो जाएंगे ना, क्योंकि प्रेशर लगेगा तो वोल्टेज बंद हो जाएंगे। तो बिल्कुल वैसे जैसे दरवाजा हमने धक्का दिया बाहर से तो दरवाजा अंदर को खुल गया, जब अंदर से दिया तो दरवाजा बंद हो गया। जब हम धक्का बाहर से देते हैं ना दरवाजे को तो दरवाजा अंदर की तरफ को खुल जाते हैं, उसके फ्लैप्स ऐसे चले जाते हैं। फिर जब हम अंदर जाके धक्का देते हैं बाहर की तरफ को तो दरवाजा बंद हो जाता है। These walls they are just working as gates, दरवाजों के रूप में काम कर रहे हैं। ओके, तो पहले खुले थे अब बंद हो गए। पर एक बात और नोट कीजिए, क्योंकि ब्लड जो है वो इन वॉल्व्स के थ्रू अंदर आया है इसलिए वो गीले हैं। मैं कुछ ऐसे आपको बताऊं, इस तरह से है, ये फ्लैप्स ऐसे पहले ओपन हो गई थी ऑरिकुलर सिस्टोल के कारण। अब जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ तो प्रेशर यहां पड़ा बेटा नीचे, यहां और ये फ्लैप्स अब दोबारा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे जाएंगी और बंद हो जाएंगी। और खास बात यह है कि जब ये बंद होती हैं क्योंकि ये गीली हैं, they will produce a sound which is the first sound of the heart, and this sound क्या वो धक धक के रूप में सुनाई देती है या कुछ और है वो आपको मैं बताऊं। दिस इज द फर्स्ट साउंड माय डियर फ्रेंड्स, फर्स्ट हार्ट साउंड, सॉरी हार्ट साउंड, एंड it can be listened with the help of an apparatus which is called the stethoscope, discovered by Laennec के द्वारा डिस्कवर किया। स्टेथोस्कोप के द्वारा इन साउंड्स को सुना जाता है। फर्स्ट जो साउंड होती है वो आपको सुनाई देगी लव, धक धक नहीं, लव, बायोलॉजिकली लव इज द साउंड। और कब प्रोड्यूस हुई और क्यों हुई ये देखने की बात है। कब प्रोड्यूस हुई बेटा, जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू हुआ। मैं लिख देता हूं, प्रोड्यूस्ड at the beginning of what material of ventricular systole, क्योंकि वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बिगिनिंग पे हुई वो, क्योंकि प्रेशर तो तब बढ़ा ना पे, तब वो जाके बंद हुई और गिल्ली थी इसलिए आवाज हुई लव। क्योंकि वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बिगिनिंग पे शुरू हुई इसलिए साउंड को कहा जाता है सिस्टोलिक साउंड, और इट इज आल्सो कॉल्ड द S1। क्लियर है बात। ब्लड ऑक्सीडेट, जो डीऑक्सीडेटेड ब्लड है वो राइट वेंट्रिकल के अंदर है और ऑक्सीडेटेड कहां है, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर है। क्लियर बात अभी भी। और फर्स्ट हार्ट साउंड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द, और हुई क्यों देखिए, due to the closure of the tricuspid and bicuspid valve at the beginning of ventricular systole। ओके, मैं लिख रहा हूं यहां पे, it is produced due to closure of tricuspid, that is also called mitral valve, and bicuspid valve बेटा।
इनके क्लोजर पे और बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे होती है। इस चीज को आप याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने जब यहां पे साउंड्स लिखा है, इसका मतलब एक से ज्यादा साउंड्स प्रोड्यूस होती है कार्डियक साइकिल के दौरान। तो पहली तो पता लग गई वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द मिट्टल और दैट इज कॉल्ड द ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्स होती है, क्योंकि वो सिस्टोल की बिगिनिंग पे हुई है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बिगिनिंग पे प्रोड्यूस हुई है, इसलिए उसे सिस्टोलिक साउंड भी कहा जाता है। क्लियर है? नाउ one more thing, we also know that there is a blood vessel which is called the pulmonary aorta, which leads to the pulmonary artery. It arises from the left upper corner of the right ventricle, and one more vessel which is called the systemic aorta. It arises from the right upper corner of the left ventricle from here. ये जो रेड कलर से बनाया गया है सिस्टेमिक एओर्टा है, ये टिश्यू में ब्लड को ले जाता है ऑक्सीजनेटेड को, और जो पल्मोनरी एओर्टा है वो डिऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑक्सीजनेशन के लिए कहां ले जाता है? लंग्स में ले जाता है। अब क्या होगा? जैसे ही ऑरिकुलर सिस्टोल पूरा हुआ वैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होगा, और वेंट्रिकुलर सिस्टोल के द्वारा यहाँ पे प्रेशर बढ़ेगा, उसके कारण पहली साउंड लव प्रोड्यूस होगी क्योंकि ये क्लोज हो चुके हैं। और दूसरा क्या होगा बेटा? इसके प्रेशर बढ़ने से वेंट्रिकल्स में प्रेशर जब बढ़ गया तो जो ब्लड यहाँ पे प्रेजेंट था, कौन सा? डिऑक्सीनेटेड इन द राइट वेंट्रिकल, दैट विल बी पुश्ड इनटू द pulmonary aorta, and this deoxygenated blood, it will be through the pulmonary arteries, it will put into the lungs, the right lung and the left lung. Okay, while the oxygenated blood present in the left ventricle, it will be pushed into the systemic aorta. This oxygenated blood will be put into the blood vessels, various blood vessels of the arterial system, so that it will reach the various cells or tissues. इस सेल और टिश्यू तक पहुंच जाता है बेटा। पर इस दौरान क्या हुआ? जब डिऑक्सीनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी एओर्टा में गया, पल्मोनरी आर्टरीज में गया, और जो ऑक्सीनेटेड ब्लड है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से बेटा कहां चला गया? सिस्टेमिक एओर्टा में चला गया। तो क्या हुआ ऐसा? सी, हमने पहले भी स्टडी किया है और पढ़ा है that these blood vessels, whether it is systemic aorta, it also have the walls, the flaps, the muscular flaps, and this pulmonary aorta also have the muscular flap which is called the wall, and these walls are called क्या बोलते हैं बेटा इसको? आपको पता है? These are called semilunar walls. Semilunar walls. Semilunar walls. SEMILUNAR. Semilunar walls. ये वॉल्व भी उस पाइप को, जैसे मान लीजिए पाइप है, ऐसे ब्लड वेसल है, इसके ऊपर ऐसे वॉल्व लगे थे, फ्लैप्स थी ऐसे, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी। जैसे ही ब्लड प्रेशर से जाएगा तो वो इसकी वॉल के साथ चिपक जाएंगे। कौन सी? फ्लैप्स। किस चीज की? सेमिलुनर वॉल्व की फ्लैप्स चिपक जाएंगी। ओके, जब तक तो सिस्टोल है वो जो सेमिलुनर वॉल्व्स की जो फ्लैप्स है वो चिपकी रहेंगी अंदर की तरफ को। जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म होगा और ज्वाइंट डायस्टोल शुरू होगा बेटा, वैसे ही क्या होगा? वो फ्लैप्स रिवर्ट हो जाएंगी वापस, और इस छेद को, इसको ओपनिंग को बंद कर देंगी। किस चीज की? पल्मोनरी एओर्टा की और सिस्टेमिक एओर्टा की जो ओपनिंग्स है उनको वो क्लोज कर देगी, क्योंकि वो भी गिल्ली है, फ्लैप्स वेट है ब्लड से, इसलिए जब वो बंद होगी, बंद क्यों होगी? क्योंकि बैक फ्लो ऑफ ब्लड ना हो पाए। जब वो गिल्ली है इसलिए जब वो बंद होंगी तो आवाज आएगी, और दैट इज द सेकंड हार्ट साउंड, एंड दिस हार्ट साउंड इज it can be listened with the stethoscope as dove.
डब साउंड आती है। तो धक धक ना करके अब क्या गाना होना चाहिए, लब डब, लब डब। सेकंड साउंड इज हार्ट साउंड इज डब, और ये कब हुई, जैसे ही बिगनिंग हुई ज्वाइंट डायस्टोल की। तो मैं लिख सकता हूं इट इज प्रोड्यूस्ड एट द बिगिनिंग ऑफ, क्या बेटा, ज्वाइंट डायस्टोल, ज्वाइंट डायस्टोल। क्योंकि डायस्टोल की बिगिनिंग पे होती है, ज्वाइंट डायस्टोल की बिगिनिंग पे होती है, इसलिए इसे डायस्टोलिक साउंड भी कहते हैं, और S2 भी कहा जाता है, साउंड 2। और हुई क्यों, सेमिन्यूनल वॉल्व्स के क्लोजर के कारण। इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ, क्या बेटा, सेमिन्यूनल वॉल्व्स। सेमिन्यूनल वॉल्व्स कहां होता है आपको पता है, पल्मोनरी एओर्टा और सिस्टेमिक एओर्टा की ओपनिंग्स पे। क्लियर है बात, इतना पता लग गया। तो लब एंड डब कब होती हैं, क्यों होती हैं, क्या कहा जाता है वो। अदर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस हार्ट साउंड्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए यहां पे देखिए आप, ये जो हार्ट साउंड है ये लो पिच का होता है, इट इज ऑफ लो पिच। मैं बता दूं आपको, इट इज लो पिच्ड। क्यों, क्योंकि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 25 to 45 साइकिल्स पर सेकेंड है बेटा, while that of the dub sound is, it is of high pitch, that is its frequency is, मैं लिख रहा हूं यहां पे, frequency is, it is 50 cycles per second, 50 सेकंड पर सेकंड है बेटा इसकी फ्रीक्वेंसी, और इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है वो आपके सामने। ये होती तो लो पिच है, बट इट इज फॉर मोर ड्यूरेशन, ये हाई ड्यूरेशन की होती है, एंड इट इज 0.16 सेकेंड। 0.16 सेकेंड आपको वो स्टेथोस्कोप से सुनाई देगी। और जो आपका डब साउंड है S2 है, दैट इज ऑफ लो ड्यूरेशन, इट इज ऑफ 0.10 सेकेंड बेटा, ओके, 0.10 सेकेंड। इज इट क्लियर और नॉट क्लियर? So these are the sounds, heart sound. There are two sounds जो मैंने धक धक करने लगा, अब तो गाना होना चाहिए लब डब करने लगा, लब डब करने लगा, ठीक है। तो there are two heart sounds, one is love, one is dub। क्यों होती है love? It occurs due to the closure of the tricuspid or mitral and bicuspid valve at the beginning of the ventricular systole, while the dub sound, it occurs due to the closure of the seminal valves at the beginning of the joint diastole. For that reason, S1 is called the systolic sound, while the S2 is called the diastolic sound. It is low pitched, having the frequency of 25 to 45 cycles per second, while it is high pitched, frequency is 50 cycles per second. High duration का है 0.16 सेकंड का है, ये लो ड्यूरेशन का होता है 0.10 सेकंड का होता है। ये एक और क्वेश्चन है आपसे, क्या हमेशा ही जो हार्ट है वो उसकी जो साउंड्स है लब और डब है, क्या वो प्रॉपरली होती रहती है, या इनमें भी कई प्रॉब्लम आ जाती है, आ सकती है बेटा। When there is improper heart sound is there, that condition is called cardiac murmur। मैं बता दूं आपको, उस कंडीशन को मैं यहां पे आपसे डिस्कस करना चाहूंगा। इट इज कॉल्ड कार्डियक मर्मर, ओके। अब कब हुई, क्यों हुई,
मैं बता दूं आपको। इट अकर ड्यू टू डिसफंक्शनिंग ऑफ वॉल्व्स, आइदर ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल बाइकस्पिड वॉल्व, आइदर सेमिनल वॉल्व्स। वही होगा ना। अगर ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व की प्रॉब्लम है तो ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बिगिनिंग पे होगी, इसलिए जो मर्मर है उसे सिस्टोलिक कार्डियक मर्मर कहा जाएगा। अगर वो सेमिनल वॉल्व्स की डिसफंक्शनिंग के कारण होगी तो वो ज्वाइंट डायस्टोल, क्योंकि तो सुनाई ज्वाइंट डायस्टोल पे देती है, इसलिए वो डायस्टोलिक कार्डियक मर्मर कहलाएगा। डायस्टोलिक कार्डियक मर्मर। अब प्रश्न आता है कि मर्मरिंग होगा क्यों? व्हाई द मर्मर साउंड इज देयर? मर्मर रीजन के रीजंस में आपसे डिस्कस करूंगा। बड़े सिंपल से रीजन है बेटा, या तो सम डिजीजेस लाइक कौन कौन सी? अगर रूमेटिक फीवर किसी को हो रहे हैं, रूमेटिक फीवर में लेड टू दिस, और अदर डिजीज सिफिलिस। ये जो डिजीज हैं दे कॉज dysfunctioning of these valves involved in the heart sounds, or it may be due to injury. अगर इंजरी कहीं हो गई है वॉल्व्स को तब भी ऐसा हो सकता है, कार्डियक मर्मर हो सकता है। तो माय डियर फ्रेंड्स, दिस इज डिस्कशन अबाउट द हार्ट साउंड्स, हाउ दे प्रोड्यूस, व्हेन दे प्रोड्यूस्ड, व्हाट इज देयर पिच, व्हाट इज देयर फ्रीक्वेंसी, व्हाट इज देयर ड्यूरेशन, व्हाट इज द कार्डियक मर्मर इज, ये आज हमने किया। अगले डिस्कशन में आपसे एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए आप मेरे YouTube चैनल बायोलॉजी एट फिंगरटिप्स विद विजय को सब्सक्राइब करें और श्योरली प्रेस द बेल आइकन फॉर द न्यू नोटिफिकेशन ऑफ द न्यू वीडियोस। टिल देन, बाय टू ऑल, शब्बा खैर, बाय, थैंक यू।